श्री महाराज जी ने कहा ना, मेरे गुरुवर मेरे गिरिधर प्यारे, दो एक कहीं होना सपने हुन्यारे, गुरुवर महाराह गिरिधर प्यारे, गिरिधर महाराह गुरुवर प्यारे, गुरुवर आत्मा गिरिधर प्यारे, गिरिधर आत्मा गुरुवर प्यारे, मम गुरुवर मम गिरिधर प्यारे, दो कृपालु रह हृदय हमारे। यानी ये दोनों एक है, एक दो पर्सनैलिटी हमको नहीं मानना, इसलिए गुरु के कार्यों में कभी हमको अपनी माइक बुद्धि नहीं लगानी। बहुत सुंदर, एक बार काशी नरेश कबीरदास जी के शिष्य रैदास जी के प्रति बहुत भाव रखते थे। कबीरदास जी और रैदास जी दोनों गुरु भाई हैं। कबीरदास जी रैदास जी की बड़ी तारीफ करते थे। तो एक दिन रैदास जी काशी नरेश के राज्य में गए। रैदास जी के मन में इच्छा तो थी कि रैदास जी के दर्शन करें, राजा की इच्छा थी। खैर, राजा रैदास जी के दर्शन करने गया। रैदास जी मानसिक सेवा से निवृत्त होकर भाव में बाहर आए तो काशी नरेश ने उनको प्रणाम किया। रैदास जी के मन में क्या आया कि एक जगह चमड़े का पानी पड़ा था लाल लाल, उसी पानी को उठाकर रैदास जी ने काशी नरेश से कहा, लो भगवान का चरणामृत। तुरंत रैदास जी के कहने पर काशी नरेश ने डर के मारे अपना हाथ आगे कर दिया, क्योंकि अगर हम ये जल नहीं लेते तो रैदास जी का अपमान होगा, और जल ले लिया अब पी भी नहीं सकते। उन्होंने पीने का स्वांग किया और सारा जल कपड़े के अंदर ढरका दिया। जहां वह जल गिरा वो लाल दाग बन गया, और सोचने लगे काशी नरेश अपने महल आकर, ये रैदास जी के भी कार्य कुछ समझ नहीं आते, ये कैसे हैं, क्या दे दिया। और धोबी को बुलाया, कहा देखो भाई ये लाल दाग इस वस्त्र का छुड़ा दो। धोबी ने बहुत प्रयत्न किया उसको छुड़ाने का, लेकिन नहीं छूटा। अंत में दांत से वह रगड़ने लगा। जब दांत से रगड़ने लगा तो कुछ उसकी रस बूंदे धोबी के अंदर चली गई। जैसे ही वो गई उसका अंतःकरण शुद्ध हो गया, उसको चारों तरफ भगवान दिखने लगा, रोने लगा, निरंतर भगवान नाम में मस्त हो गया, प्रेमानंद विभोर हो गया। जैसे कैसे उसने अपने आप को संभाला और राजा का वस्त्र लेकर गया। राजा ने उसकी जब ये हालत देखी तो काशी नरेश बहुत पछताए, बहुत रोए, और जाकर रैदास जी के चरण पकड़े गिड़गिड़ाने लगे कि गुरुदेव
फिर वही एक बूंद जल दे दीजिए, एक बूंद वो अपना चरणामृत दे दीजिए। रैदास जी ने विनम्रता पूर्वक कहा, राजन जब पियाते थे तब पिया नहीं, जब पियाते थे तब पिया नहीं, जिन पिया पिया को जान लिया, जिन पिया पिया को जान लिया, भूला जोगी फिरे दीवाना, प्रेमानंद तो चला गया।